लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे सूखी खांसी की। क्या आपको सूखी खांसी है? तो क्या घरेलू उपाय करने चाहिए जिनसे आपकी सूखी खांसी रफू चक्कर हो जाए? तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सूखी खांसी और ड्राई कफ की समस्या कई बार बहुत सी दवाइयों के सेवन के बाद भी ठीक नहीं होती है। यह समस्या ज़्यादा दिन रहने से गला खराब, सूजन और गले में दर्द आदि की समस्याएं भी होने लगती हैं। सूखी खांसी की समस्या कई बार इतनी ज़्यादा हो जाती है कि रात में सोना भी मुश्किल हो जाता है और लगातार दवाइयों के सेवन से कई बार मुंह का स्वाद भी खराब हो जाता है। ऐसे में ड्राई कफ की समस्या से छुटकारा पाने के लिए कुछ घरेलू उपायों की मदद भी ली जा सकती है। ये घरेलू उपायों ड्राई कफ समस्या को ठीक करने के साथ गले में खराश और बंद गले की समस्या को भी दूर करने में मदद करते हैं। आइए जानते हैं इन घरेलू उपायों के बारे में। क्या है ये घरेलू उपाय? गर्म पानी खांसी की समस्या को आसानी से कम करने में मदद करता है। गर्म पानी पीने से गले को आराम मिलता है और बंद गला भी खुलता है। गर्म पानी में नमक डालकर गरारा करने से गले में इन्फेक्शन की समस्या दूर हो जाती है। इसमें पाए जाने वाले एंटीबैक्टीरियल गुण जो कफ और सूखी खांसी को दूर करने में मदद करते हैं। दूसरा है शहद। शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं जो गले के कफ और सूखी खांसी को दूर करने में मदद करता है। शहद के सेवन से कफ की समस्या दूर होने के साथ बंद गले की समस्या भी दूर होती है। कफ की समस्या होने पर दिन में 1 चम्मच शहद लेने से गले की समस्याएं दूर होती हैं। शहद को गर्म पानी के साथ भी लिया जा सकता है। अगला है अदरक। अदरक शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होती है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूत करके सूखी खांसी को भी ठीक करने में मदद करते हैं। सूखी खांसी और कफ की समस्या को ठीक करने के लिए अदरक की चाय या इसे काढ़े में मिलाकर आसानी से पिया जा सकता है। अदरक का सेवन सूखी खांसी को ठीक करने में मदद करता है। अगला है हल्दी। हल्दी शरीर को हेल्दी रखने में मदद करता है। इसके सेवन से इम्यूनिटी मजबूत होने के साथ सूखी खांसी भी ठीक होती है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं जो सूखी खांसी को ठीक करने के साथ गले के इन्फेक्शन को भी दूर करते हैं। हल्दी को आप एक चुटकी दूध में मिलाकर पी सकते हैं। अगला और आखिरी है अदरक और नमक। अदरक और नमक सूखी खांसी को ठीक करने में मदद करते हैं। इसके सेवन से सूखी खांसी ठीक होने के साथ कफ की समस्या भी आसानी से ठीक हो जाती है। अदरक और नमक का सेवन करने के लिए 1 इंच अदरक के टुकड़े पर 1 चुटकी नमक छिड़क लें और इसे 5 से 10 मिनट के लिए दांतों के नीचे दबा लें। इसके बाद कुल्ला कर लें। ऐसा करने से सूखी खांसी ठीक होने के साथ कफ की समस्या भी ठीक हो जाएगी। तो ये था हमारा वीडियो आज का, जो हमने आपको बताया सूखी खांसी के 5 उपाय, घरेलू उपाय जो आपके सामान किचन में मौजूद है, उससे आप अपना खुद ही इलाज कर सकते हैं। डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारा वीडियो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।